हेलो एवरीवन, आई एम स्वाति एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तमिलनाडु में लगातार हो रही वर्षा से जनजीवन अस्त व्यस्त है। लगभग 260 घर तबाह हो चुके हैं और 160 राहत कैंप बचाव कार्यों में जुटे हुए हैं। लगातार हो रही वर्षा से लोगों को काफ़ी असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। बताया जा रहा है कि 2015 के बाद अब इस बार तमिलनाडु के चेन्नई में मानसून ने ऐसा कहर बरपाया है। तमिलनाडु में भारी बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात हैं। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी करके 2 दिन तक भारी बारिश होने का अनुमान जताया है। मौसम विभाग के अलर्ट की वजह से तमिलनाडु सरकार ने 2 दिनों तक स्कूल कॉलेजों को बंद करने की घोषणा की है। लोगों के घरों तक पानी भर आया है, उन्हें काफ़ी असुविधा का सामना करना पड़ा। मुख्यमंत्री एम.के. स्टालिन ने लोगों से अनुरोध किया है कि वे अपने घरों में ही रहें। दैट्स फॉर टुडे। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पर। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसी ही खबरें जानने के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।